जी तो अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बच्चों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त एक रेमेडी बनाने वाली हूँ, क्योंकि आपको पता है कि ठंड है और बच्चों को जो बहुत ज़्यादा रेशा हो जाता है, बलगम, खांसी हो जाती है बच्चों को बहुत ज़्यादा ठंड की वजह से। तो आज मैं उसके लिए बहुत ही छोटी सी और ज़बरदस्त सी रेमेडी बनाने वाली हूँ। ये देखिए मेरे पास लहसुन के जवे हैं, तकरीबन 3 से 4 लहसुन के जवे हैं। ये मेरे पास मेथी दाना 1 चम्मच है और ये मेरे पास 1 चम्मच अजवाइन है और ये सरसों का तेल है। तो आइए रेमेडी बनाते हैं। जी तो 1 कप मैंने सरसों का तेल ले लिया है और इसको मैंने ये देखिए पैन में डाल दिया है। ये थोड़ा सा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैं लहसुन के जवे डाल दूँगी, सारे जवे डाल देने। ओके, अब ये देख सकते हैं आपकी ये गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। तो अब इसके अंदर मैं अजवाइन और मेथी दाना भी डाल दूँगी और इस स्टेज पर फ्लेम हमने बिल्कुल लो रखना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं और अब मैं बिल्कुल फ्लेम ऑफ कर दूँगी, इसलिए कि हमारा जो लहसुन है वो ब्लैक नहीं होना चाहिए। तो अब मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो ये ऑयल बिल्कुल रेडी हो चुका है। जब ये ठंडा हो गया तो इसे मैंने छन्नी की मदद से छान लिया था। अब आप इस ऑयल को किसी भी एयर टाइट जार में 1 मंथ के लिए स्टोर कर सकते हैं। अब इसको लगाना कैसे है, जिस टाइम बच्चा सोने लगा हो